हरे कृष्णा, हरे कृष्णा, एम आई ऑडिबल टू ऑल? हेलो, कुछ हाउ आर यू यस ऑल? आई एम यस सॉरी टू वेट यू सो लॉन्ग. थैंक यू. नाउ यू हैव बिकम सो इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स. आप खुद ही अपने वीडियोस ऑन कर लेते हो. वेरी नाइस. हाउ आर यू ऑल? हम बहुत टाइम बाद, मुझे एक हफ्ता भी बहुत बड़ा लगता है बिकॉज हम बहुत टाइम बाद मिल रहे हैं. सो हाउ आर यू ऑल? इफ यू कैन अनम्यूट गुड योर सेल्फ एंड मॉर्निंग। टेल. गोरांगी, हाउ आर यू? ऑल गुड। आई एम ऑल्सो गुड. एंड हाउ यू सुदीप्ता? गुड माता जी। ओके. हाउ आर यू दिव्या? ऑल गुड माता जी। और दुर्गा, हाउ आर यू? हाउ डिड यू स्पेंड योर लास्ट वीक? सो हाउ डिड यू स्पेंड योर लास्ट वीक? एनीबडी? So, anybody has any idea about the today's topic? Nobody speaking? Sorry? Practical spirituality. Yes. Who said this? Sudipta Mataji. Oh, you are so intelligent. Thank you. So we have our today's speaker with us, Agnes Krishna Premi Indulekha Mataji. So I just want to tell something about her, that she's an MBA, and now she is an MBA. She did work with corporates, but now she is serving in Sridham Vrindavan. She's married in Vrindavan. She has a nice daughter, a very good qualified husband, and they are serving in BGIS, named as Bhaktivedan Gurukul International School. So wahan pe there are so many cows, and so nice environment is there, organic farming and everything is there. So they are leading a very nice life, very close to Krishna. Like Krishna likes cows, and they are also serving cows. Maybe she has already taken one session with you, right? If you were there. Is anybody there? She had already taken one session with Sikkim. Maybe you were not there. Okay, so we welcome Krishna Premi Mataji. You all know the way of welcoming new devotees and saying thank you to new devotees when they come. Just open, everybody, open your videos with a good smile. This is the way we can, you know, do it, because due to this pandemic, we cannot say anything else, cannot do. Just we can, if we cannot do anything, it is written that we can welcome everybody with a good smile, big smile. So, jitna aap acche se hans sakte hain, jitna bada smile le sakte hain, just for the pleasure of the guest speaker. Thank you, Sabina, for opening your video. I request everybody to open your videos just once. Give a big smile and then go off. No problem. I'm just waiting. We have some videos on and some are not there still. But we are waiting again. So over to you, Krishna Premi Mataji. You can start. Mataji, your voice is not audible, I believe.
No. अभी भी नहीं. Is there anybody else? Can anybody hear her? I am not able to hear her. No, your voice is not audible, Mataji. Till the time we can like voice is fixing, we can tell if anybody has any doubts from the previous sessions, if anybody has got something to for practical sessions, like if they're applying anything. Like we started from our journey from search for happiness, then we went to second session was does God exist, then who is God, and then it was who am I, then why good things happen to bad people, and then in between there was another session, can scientists believe on God. Then we have practical session. Today is a practical session of whatever we have studied, because it was, although some practical points were also said, but today is a practical session, like how can we apply whatever we have heard, how can we apply it in our own lives, how close it is and how easy it is, what challenges can be faced. We can cover all these. And also, if you are facing any challenge in following anything, or you want to follow but you're not able to follow, if you have any doubts, because doubts, I have read in a literature that doubts are like demons. They do not allow us to go further. Agar hamare doubts honge, तो वो हमें आगे नहीं बढ़ने देंगे. तो वी विल बी स्टक देयर, वी वोंट बी एबल टू गो फॉरवर्ड. व्हाट वी हैव टू डू एंड व्हाट शुड वी डू एंड व्हाट वी आर डूइंग, देयर इज ऑलवेज अ गैप. वो गैप क्या होता है? डाउट्स. इफ वी विल क्लियर दैट डाउट्स, आई एम नॉट क्लियर विद वन क्वेश्चन, दैट इज व्हाई गॉड मेड अस. आई मीन, कैन यू प्लीज अनम्यूट योरसेल्फ एंड टेल, आई डिड नॉट गेट योर क्वेश्चन. आई एम नॉट क्लियर विद वन. Why God made us? Is that your question? Why God made us? Durga Sharma, thank you for your question, but I'm not clear. If you can unmute yourself and tell me. Or is that your question, that why God made us? If this is the question, why God made us, then means like it, we can understand with the, I mean, why we get birth in this world. Okay. Hare Krishna, can you hear me now, Mataji? Yes, yes, yes. Perfectly, we can hear you. Thank God. Sorry. Mataji, one devotee has asked one question, if you can please answer that, why God made us? Or another way to ask is, why we get birth in this world? If you can kindly answer. Yes. Durga has asked this question. I have no problem to answer. So if you allow me, can I answer this in the middle or at the end of the session? If you allow me. Yes, sure. We'll keep this as a question with us. Durga is saying yes. Okay. Thank you. So thank she will be answering in the end. But we'll not forget, that is for sure. So before beginning the session, as everybody told, that today's session is on the practical spirituality. So practical spirituality states that what is the process, you already know in last six sessions. Now is the process, how are we going to do it? So how are we going to do it? We will name it as the yoga for the modern age. In this modern age,
how are we going to practice this spirituality? So I'm going to start the session. So the teachings of this today's session is based on the principles and teachings given by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, the founder Acharya of ISKCON. And before starting, I would like to pay obeisances and seek blessings. Namo Vishnu Padaya Krishna Prishthaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swami Nityanamine Namaste Saraswate Deve Gaurvani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschata Deshu Tarine. So why taking up this yoga in order to implement the practical spirituality? So why do we need yoga? Why do we need spirituality? Any one or two comments or guesses by all of you in the chat box? Why yoga? Or why spirituality? To stay fit, Durga Sharma Mataji says, okay. Very good. For peaceful mind, very good. So moving forward, we need yoga to get relief from the unwanted drives and the habits, bad habits. As we can see, that everybody has been addicted to some of the other habits that they're not willing to continue. They want to leave. Hum bahut sare log dekhte hain jo ki apne bad habits ko chhudwana chahte hain. To yoga uske liye bahut acha hai. Bahut sari anxiety, stress, depression, itne sare aajkal mind itna flickering hai. Hum karna kuch chahte hain, kar kuch baithte hain, kahin pe baithe hote hain aur dhyan kahin aur hota hai. To uske liye we need spiritual yoga. Then peace of mind, as stated by Durga Mataji, ki man ki shanti ke liye hume yoga karna bahut zaruri hai. Real happiness, aur aapko pichle classes mein bhi humne bataya tha, agar kabhi yaad ho to aapko, ki ek temporary happiness hoti hai aur ek permanent happiness hoti hai. So real happiness is the permanent happiness that we get from yoga. Enlightenment, to enlighten our life, to our mind, our senses, our intelligence. So in short, we are too busy, but and yet we are so stressed. That means the main point is why we need yoga. We need yoga because we are so busy in our material life, in our college, in our homes, in our friend circle, in our offices. And we are so stressed. So to give some relaxation to our mind, we need yoga. Moving forward, now what is the solution? Solution is, of course, yoga, right? So now can anybody tell me what is yoga? Any guess? Any guess? Waiting for some answers from you. According to you, what is yoga? Jaise ki hum bahut logo ko dekhte hain, yoga is meditation. So Dipta Sinha Mataji is still, yes, very good. She has mentioned that yoga, she means that yoga is meditation. Absolutely right. So the yoga, according to Bhagavad Gita, is the process of linking ourselves with the Supreme. That means to connect our super soul, to connect the Paramatma, to connect our Atma, to connect what we are, the souls, to the Supreme Soul. The Supreme Soul is God, the Lord of the universe.
तो जब उनके बीच में कनेक्शन होता है, योगा मीन्स प्लस, योगा मीन्स टू लिंक, योगा मीन्स टू एड. लाइक जैसे अगर संस्कृत में बताना हो कि 2 + 2 = 4, तो हम क्या बोलेंगे, 2 + 2 = 4. सो क्या करना है, योग मतलब अपने आप, एक ऐसा प्रोसेस है जिससे हम खुद को भगवान की तरफ लिंक करते हैं, जोड़ते हैं, उनसे मिलने का एक प्रोसेस होता है. अब हम बोल सकते हैं कि इस एज में, इस मॉडर्न एज में बहुत सारे जो लोग हैं अलग अलग तरीके का योग करते हैं. जैसे कि हम देख सकते हैं कि बहुत सारे लोग कपाल भारती करते हैं, कोई प्राणायाम करते हैं, कोई अपना ध्यान मुद्रा लगाते हैं, अपनी आंख ऐसे बैठ जाते हैं और आंखें बंद करते हैं, सांस लेते हैं, सांस छोड़ते हैं. कितने तरीके तरीके के योग हैं, देयर सो मेनी वेज. क्या उस सब से आपको लगता है कि ये सारे आसन करने से हमारा जो रियल योग है, जो रियल योगा है, जो कि भगवान कहते हैं टू लिंक आवर सेल्फ, हम भगवान से जुड़ सकें, क्या ऐसा योग होता है क्या कभी, सांस लेने से, सांस छोड़ने से, या कपाल भारती करने से, प्राणायाम से, कभी ऐसा कभी किसी ने एक्सपीरियंस किया है कि जो ये योगा है बॉडीली प्लेटफॉर्म से उससे सेल्फ रियलाइजेशन कभी किसी ने सुना है क्या, या कभी देखा है, या कभी एक्सपीरियंस किया है? Can I see some replies of yes and no on the chat box? Just a yes or no, कि कपाल भारती करने से, प्राणायाम करने से, और bodily, जिसको हम बोलते हैं ना अपने body की exercises करने से, जिसको हम actually में yoga समझते हैं, क्या किसी को भगवान मिले हैं? So because I am very lucky to have such a intelligent audience, so the audience is saying no, so we believe you. So actually kya hota hai, you can see a beautiful slide on the screen which says the yoga ladder. Yoga ladder kya hota hai, kyunki hame apne aap ko supreme se link karna hai, to uski ek seedhi hai, स्टेप है. जैसे हम बोलते हैं ना कि अगर हमें फर्स्ट फ्लोर से लेकर फोर्थ फ्लोर पे जाना है तो हम स्टेयरकेस यूज करेंगे, राइट? तो हम पहले फर्स्ट फ्लोर जाएंगे, फिर सेकंड में जाएंगे, फिर थर्ड में जाएंगे, फिर फोर्थ में जाएंगे, राइट? तो यहाँ पे भी एक ऐसा लैडर है जिससे क्या, हम पहले भगवान से मिलने के लिए पहले फर्स्ट फ्लोर में पहुंचेंगे, फिर सेकंड फ्लोर में पहुंचेंगे, फिर थर्ड फ्लोर में पहुंचेंगे, अल्टीमेटली फोर्थ फ्लोर पे जाएंगे. तो ना थोड़ा सा मतलब थोड़ा सा इस डायग्राम को देख सकते हैं, इस फोटो को देख सकते हैं, ठीक है? क्या है पॉइंट जीरो? पॉइंट जीरो क्या होता है? कर्म कांड. ये एक फर्स्ट लेवल है भगवान के पास, जीरो लेवल मतलब नो प्रॉफिट नो लॉस सिचुएशन होती है ये. तो फर्स्ट है कि कर्म योग, एक पर्सन जो भगवान को प्राप्त करना चाहता है, भगवान से जुड़ना चाहता है, पहले इनिशियल लेवल पे कर्म योगा करता है. सेकेंड फिर वो ज्ञान योगा करता है, थर्ड वो अष्टांग योगा करता है, और लास्ट में वो कहाँ पहुंचता है, जो हमारा असली भगवान के पास जाने का जो रहस्य है वो हम बाद में डिस्क्लोज करेंगे, इसलिए हमने उसको अभी नेम किया है द योगा फॉर द मॉडर्न एज. सो आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन दिस ग्रेजुअली मूविंग फॉरवर्ड. सबसे पहला आई विल बी एक्सप्लेनिंग द पॉइंट जीरो लेवल, दैट इज द कर्म कांड, ठीक है? सो पहला है कर्म कांड, फिर कर्म योग, दूसरा है ज्ञान योगा, जिसमें फर्स्ट लेवल क्या है कि हम कर्म करते हैं, कर्म करते रहते हैं, धीरे धीरे हमारा प्योरिफिकेशन होता रहता है, प्योरिफिकेशन करते हैं, प्योरिफिकेशन होके हम सेकेंड लेवल पे आ जाते हैं. सेकेंड लेवल क्या है? ज्ञान योगा, मतलब ये ऐसा योग है जिसमें हम भगवान के बारे में नॉलेज एक्वायर करते हैं, भगवान के बारे में ज्ञान एक्वायर करते हैं, उससे हमारा प्योरिफिकेशन होता है. फिर हम धीरे धीरे जाते हैं अष्टांग योगा. अष्टांग योगा में क्या होता है,
हम थोड़ी मुद्राएं करते हैं, सिद्धियां प्राप्त करते हैं, ध्यान लगाते हैं, थोड़ा थोड़ा आई विल एक्सप्लेन आगे, एंड देन फाइनल डेस्टिनेशन पे जब उससे भी ज्यादा प्योरिफिकेशन हो जाता है, फिर हम हमारे योगा फॉर द मॉडर्न एज पे आते हैं, दैट इज द प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी इम्प्लीमेंटेशन. सो स्टार्ट करते हुए हम आते हैं कर्म कांड पे. सो ये कर्म कांड क्या है? कर्म कांड, यू कैन सी द स्क्रीन विच सेज कि हम इसमें क्या करते हैं, देवी देवताओं की, जैसे कि आपको एक सेशन में एक डिवोटी ने बताया भी होगा कि डेमी गॉड वर्शिप वर्सेस गॉड वर्शिप. तो इस कर्म कांड में, मतलब जो बहुत नीचे वाला जहां से हम शुरू करते हैं, वो क्या है, उसमें हम डेमी गॉड्स की पूजा करते हैं, देवी देवताओं की पूजा करते हैं. किस लिए? शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स के लिए. हे सरस्वती माता, मैं आपको फूल चढ़ाऊंगी, कृपया मेरे को 100 out of 100 दिला दीजिए. या हे शनि महाराज, मैं आपको तेल चढ़ाऊंगी, कृपया मेरी दुकान चलवा दीजिए. ए शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स ये सब होते हैं, ठीक है. इसमें व्यक्ति डेमीगॉड्स की पूजा कर रहा है कुछ सालों के बेनिफिट के लिए उसमें. और उसमें क्या होता है कि उसमें लाइफ बिल्कुल फुल ऑन चलती है, खाएंगे भी पिएंगे भी, और खाएंगे पिएंगे इन द सेंस सिनफुल एक्ट नहीं करते उसमें, पर रेगुलेटेड जीवन जीते हैं. मतलब हम अपने लिए भी करते हैं. यहाँ पे सेंस एंजॉयमेंट का मतलब है सब कुछ अपने लिए वो करता है, दुकान अपने लिए चलाता है, घर अपने लिए चलाता, पड़ता अपने लिए, इसमें दूसरों का भला नहीं सोचता. एवरीथिंग ही इज डूइंग फॉर वन ओन सेल्फ. दिस इज कर्म कांड, बींग सेल्फ ओरिएंटेड. भगवान देवी देवताओं के पास जाना है खुद की इच्छाओं के लिए और खुद की इच्छाओं की पूर्ति के लिए. बट इससे बेटर, मतलब जो ये करता है, करते करते इसका नेक्स्ट लेवल पे आता है, मतलब कि स्टिल नॉट फीलिंग हैप्पी. कर तो रहा है, गणेश जी की पूजा कर रहा है, शिव जी की पूजा कर रहा है, सरस्वती माता, पार्वती माता, सारे देवी देवताओं की पूजा कर रहा है, पर वो व्यक्ति खुश नहीं है. तो क्या होता है, खुश नहीं है, बहुत कर लिया, एक अति आ गया ना, एक लेवल आता है दैट आई हैव डन इनफ. तो फिर वो नेक्स्ट स्टेप पे जाता है. नेक्स्ट स्टेप क्या आता है, कर्म योगा. तो दिस इज द फर्स्ट टाइप ऑफ योगा, हम इसे वन टाइप, फर्स्ट टाइप ऑफ योगा भी बोल सकते हैं. एक सेकेंड, जस्ट गिव मी अ मोमेंट, वन सेकेंड, आई एम सॉरी. Hare Krishna, I am sorry, I am back. Hare Krishna. So, now the first floor of this ladder, or we can say the first level or the first floor where one reaches after doing Karm Kand is Karm Yoga. Ab Karm Yoga mein kya hai, hamare jo actions hote hain, हम अच्छे काम करते हैं, हम कोई गलत काम नहीं करते, सब कुछ दूसरों के लिए करते हैं, अपने बारे में कम सोचते हैं, दूसरों के बारे में ज्यादा सोचते हैं. हम सोचते हैं कि अच्छा, अगर मेरा एक बच्चा है या अगर मेरे पिता हैं, मेरी माता हैं, मैं उनका ध्यान रख रही हूँ क्योंकि भगवान ने मुझे उनकी जिम्मेदारी दी है. या अगर मेरे को मानो कि मैं CA कर रही हूँ और मुझे अपना CA क्लियर करना है, तो मैं CA की पढ़ाई अच्छे से कर रही हूँ एज अ मैटर ऑफ ड्यूटी. तो ड्यूटी अच्छे से कर रही हूँ, सब कुछ बढ़िया से कर रही हूँ, और पर मुझे कोई रिजल्ट से अटैचमेंट नहीं है, और आई एम डूइंग एवरीथिंग माय, मतलब जैसे बोलते हैं जो लोग दान देते हैं, बड़े बड़े मंदिर बनवाते हैं, डोनेशन देते हैं बड़ी बड़ी, और जो भी अगर उनके पास कोई आए तो मतलब खुल्लम खुल्ला सब कुछ
सब कुछ करते हैं दूसरों की भलाई के लिए, हॉस्पिटल्स बनवाना, स्कूल्स बनवाना, विद्यालय विद्यालय हो गया, और लाइब्रेरीज बनवाना, मेडिकल फैसिलिटीज देना, खाने का दान करवाना, ये सब क्या है, कर्म योग में आता है। सारे का सारा जो है दूसरों की भलाई के लिए लोग काम करते हैं, और किस लिए करते हैं, मतलब वो सोचते हैं कि मुझे मेरे लिए कुछ नहीं चाहिए। कर्म कांड में क्या था, मुझे मेरे लिए चाहिए भगवान से, और भगवान नहीं डेमी गॉड से। यस, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कर्म कांड की। और कर्म योग में क्या है कि हम सब कुछ दूसरों के लिए करते हैं। ओके, सो द फर्स्ट लेवल जब ये हम करते हैं ना, तो क्या आता है कि इसको भी बहुत कर लेते हैं। इसको जब हम बहुत कर लेते हैं, क्या होता है, हमारा प्योरिफिकेशन और होता है, और जब हमारा बहुत और प्योरिफिकेशन होता है, तो हम अपने आप से डिटैच हो जाते हैं, अपनी चीजों से डिटैच हो जाते हैं, एंड फिर हमको एक क्या आ जाता है, एंड वी वांट टू नो व्हाई डू आई एग्जिस्ट, कि मैं क्यों आया हूँ। जैसे अभी एक डिवोटी ने हमसे यहाँ पे सवाल भी करा कि भगवान ने हमको क्यों बनाया है, और मेरा यहाँ पे आने का क्या पर्पस है, मनुष्य को क्यों बनाया है। सो थोड़ा सा इसे एक बार मैं कंप्लीट कर लूँ, तो देन आई विल आंसर योर क्वेश्चन, ठीक है। सो जब कोई भी पर्सन कर्म योगा करता है, तो उसको क्या रियलाइजेशन होती है अपने हार्ट में, कि मैं क्यों आया हूँ यहाँ पे। और जब उससे प्योरिफाइड हो जाता है, और फिर नेक्स्ट लेवल पे आता है। नेक्स्ट लेवल क्या है, द ज्ञान योगा। अब ज्ञान योगा में क्या होता है, इसमें जो है एक पर्सन बहुत डीप एनालिसिस करता है, बहुत डेप्थ में चला जाता है स्क्रिप्चर्स की, वो ये उपनिषद ये वेदास पढ़ता है, और ये क्या करता है, सारे पुराण पढ़ता है, सारे वेद पढ़ता है, सब सबकी टिप्पणियां पढ़ता है, और अपने आप को एकदम हिमालयस में ले जाता है, हिमालय जैसी जगह में चला जाता है, अवे फ्रॉम द वर्ल्डली लाइफ। और क्या करता है, क्योंकि उसके पास कोई गुरु तो होता नहीं है कुछ बताने के लिए, तो वो स्पेक्यूलेट करता है अपने इंटेलेक्चुअल स्टडीज को, किताबें पढ़ता रहता भगवान की खोज करने के लिए, कि क्या पता मुझे इससे भगवान मिल जाए, मुझे उससे भगवान मिल जाए। इतना सब कुछ डीप फिलोसफी में चला जाता है कि उसके दिमाग में बस सारा टाइम इंटरप्रिटेशन और एनालिसिस ही चलता रहता है वैदिक स्क्रिप्चर्स और भगवान का। फिर क्या होता है, ये पढ़ते पढ़ते उसका और शुद्धिकरण हो जाता है, फिर और शुद्ध, इतना शुद्धिकरण हो जाता है उसको, क्योंकि उसने बहुत सारी बुक्स भी पढ़ी हैं भगवान से रिलेटेड, तो वो नॉलेजेबल भी बन जाता है। एंड यू नो, एंड नाउ ही नोस कि हमारा जो भगवान है हमारे हृदय में है। ये प्योरिफिकेशन हो गया, कर्म कांड से शुरू हुआ, उसने कर्म योग करने लग गया, मतलब कि खुद से छोड़ के दूसरों के बारे में करने लग गया, फिर वो ज्ञान उसने एक्यूमुलेट करना शुरू कर देते हैं। ज्ञान एक्यूमुलेट जब शुरू करने लग जाता है व्यक्ति, तो उसको नॉलेज आ जाती है, उसको पता लग जाता है कि भगवान हमारे हृदय में है। और फिर जब इससे भी प्योरिफाइड हो जाता है, फिर वो आता है ध्यान योगा पर। अब ध्यान योगा क्या होता है, नाउ क्योंकि उसको नॉलेज हो गई है कि भगवान उसके हृदय के अंदर बैठे हुए हैं, तो नाउ वी स्टार्ट सर्चिंग फॉर गॉड विद इन, अपने अंदर हम भगवान की खोज करना शुरू कर देते हैं। अब कैसे करते हैं, देखो ये बहुत लंबा प्रोसेस लग रहा है कि नहीं है, ऐसा लग रहा है ना कि बहुत लंबा प्रोसेस है, क्या क्या करना पड़ेगा, मतलब क्या क्या करना पड़ता है। और अभी तो आप देखो ध्यान योग में क्या क्या होता है, इट इज जस्ट सो टेक्निकल, यू कैन सी द 8 डिविजनल योगा सिस्टम विच सेज, हाँ, जिसमें आप देख सकते हैं यम नियम आसन प्राणायाम, और जिसमें अगर आपको थोड़े एलैबोरेटली जानना है, तो आप देख सकते हो हमारे को सेंसेस को कंट्रोल करना पड़ता है, बहुत सारे रूल्स रेगुलेशंस फॉलो करने पड़ते हैं, सीधी सीधी मुद्राओं में हिमालयस में जाके बैठता है कोई व्यक्ति, वो अपनी सांसों को, अपनी सांस मतलब ब्रेथ को महीनों महीनों कंट्रोल करता है वो व्यक्ति, मतलब दिस इज सो आई थिंक इम्पॉसिबल फॉर एट लीस्ट मी टू डू दिस। अपने सेंसेस को सेंस एंजॉयमेंट से रोकता है, फिर कॉन्सेंट्रेट सालों साल तक अपने कुशाग्रास में बैठ कर, अपने कुशाग्रास में बैठ कर आंखें बंद करके
और लंबी लंबी सांसें लेकर कॉन्सेंट्रेट करता है अपनी इस आईब्रोज के बीच में, नाक में के निचले हिस्से पे योग करता है और फिर समाधि में चला जाता है. दिस इज लाइक मोस्ट डिफिकल्ट, मोस्ट डिफिकल्ट आई थिंक. तो यहाँ पे देखा है कि बहुत एक सेक्रेट प्लेस में चला जाता है, बिल्कुल ही अ लीड अ लाइफ ऑफ यू नो कंप्लीट सेलिबेसी. सो अब हम यहाँ पे देखते हैं कि जो लास्ट जो हमारा नेक्स्ट लेवल था, विच इज यू नो ट्राइड ऑफ योगा लैडर. अगर एक व्यक्ति को, कि आई हैव अ स्मॉल क्वेश्चन फॉर ऑल ऑफ यू एंड आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू प्लीज आंसर दिस. आई थिंक बहुत इजी भी है तो आप दे ही दोगे आई एम वेरी श्योर. क्वेश्चन इज कि अगर आपको फोर्थ फ्लोर पे जाना है तो इजी क्या है ना? इजी क्या है कि आप ये पूरी सीढ़ियां चढ़ो, मतलब 20-20 सीढ़ियां सारे मालों की चढ़ो तब जाके पहुंचो, वो भी इतनी लेट, या करना क्या है, सिर्फ एक बटन दबाओ आपकी लिफ्ट आएगी, आप लिफ्ट में घुसोगे और आप सीधा फोर्थ फ्लोर पे पहुंच जाओगे. आई मीन देयर इज नो नीड फॉर यू नो इतना लंबा प्रोसेस पालन करने का. सो नाउ माय क्वेश्चन टू ऑल ऑफ यू इज, आप स्टेयरकेस से जाना, मतलब स्टेयरकेस इजी है या लिफ्ट इजी है? 2 मिनट या 1 मिनट में कैसे पहुंचेंगे? लिफ्ट. ओ वेरी गुड, वेरी इंटेलिजेंट गर्ल संचली संजू माता जी. लिफ्ट, लिफ्ट, यस लिफ्ट. सो यू ऑल आर लिफ्टेड टू द योगा लैडर ऑफ अ मॉडर्न एज. यस एवरीबॉडी इज राइट, थैंक यू. तो हम यहाँ पे देख सकते हैं, आप स्लाइड पे देख सकते हो. यस थैंक यू एवरीबॉडी फॉर रिप्लाइंग टू दिस वेरी इजी क्वेश्चन, स्टिल यू आर वेरी इंटेलिजेंट, थैंक यू. तो कर्म योग करना मतलब अपने अपने सारे के सारे योग सेल्फलेसली करना, सब कुछ दूसरों के लिए करना. ओके ज्ञान योग भगवान का अनलिमिटेड ज्ञान प्राप्त करना. और अष्टांग योग मतलब सारी की सारी मुद्राओं में बैठे रहना और हिमालय पर्वत पे जाके हजारों साल तपस्या करना और फिर भगवान मिलेंगे. हाउ अबाउट अ लिफ्ट? ऑफ कोर्स वी नीड अ लिफ्ट. दैट मींस अगर इतनी बड़ी प्रोसेस के साथ ऊपर जाना हो सेल्फलाइजेशन के लिए, सबके लिए मुश्किल है, सबके लिए मुश्किल है. हम सोच सकते हैं कि भाई मेरे तो बस का ही नहीं है भाई, यू नो इट इज नॉट लाइक सो इजी. सो बाय द मर्सी ऑफ लॉर्ड वी हैव अ लिफ्ट. एंड व्हाट इज दैट लिफ्ट? Can there be a yoga that can come natural? ऐसा हो सकता है कि एक ऐसा भी कोई योग हो इस कर्म योग के अलावा, इस ज्ञान योग, अष्टांग योग और ध्यान योग, इतना मुश्किल सब कुछ करने के अलावा कुछ ऐसा भी है? Okay, a very very interesting question and I am very sure इस question में तो कुछ ही सही आंसर आएंगे. I think so. ओके सो यू आप सबको सही आंसर देने का पूरा पूरा ट्राई करना है, ठीक है. एक बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है मेरे पास आप सबके लिए, और वो क्या है, क्या क्वेश्चन है कि ऐसी कौन सी चीज है, ऐसा क्या है जो आप सबसे चाहते हो और आप सबको देना भी चाहते हो? ठीक है, आई एम रिपीटिंग माई क्वेश्चन अगेन. Can there be a yoga? Okay, इस question को ध्यान में रख के आपको answer देना है. Can there be a yoga that can come natural? That means एक ऐसा कुछ जो आप सबको दुनिया में देना चाहते हो, कोई आए आप देना चाहते हो, और ऐसा कुछ जो आप पूरी दुनिया से लेना चाहते हो, कोई भी आप बोलोगे मुझे वही चाहिए, मुझे वही चाहिए. Name something which is like you want to give from everybody and you want to receive from everybody. Wow, first two, wow, love, knowledge, love. I really have to, you know, salute you all because almost everybody has given such a nice answer. Love.
Yes, I thought ki mushkil hai, but you know, as I told earlier, our audience is so intelligent. So yes, there is something which is very natural. There can be a yoga that can come natural to receive and give love. Yes, that means the yoga which we are talking about is all about love. Isn't it interesting? You know, the yoga, that means to link ourselves to the Supreme. So we have to give love and we have to receive love. We have to give love and receive love. Such a wonderful yoga you will come to know. I mean, you will hear that our yoga that we are talking about, the yoga for the modern age, that means the practical application of the 6 sessions you have done till now, is a beautiful yoga wherein you will receive unlimited love, and unlimited love you will give. So the diagram is completed now in this slide. The topmost yoga, that means if you want lift to go to the 4th floor, Lord has given us the best lift. That is Bhagwan ka keh rahe hain, bhai seedha bhakti yog mein baitho, ek kaam karo, bhakti yog jana hai na, to meri lift mein baitho. Aur karam yog, gyan yog, ध्यान योग, ध्यान योग, अष्टांग योग, सब कुछ पार करके तुम सीधा बेस्ट लेवल पे जाओगे. क्यों? क्योंकि कर्म योग का भी मेन ऑब्जेक्टिव यही होता है कि धीरे धीरे प्योरिफिकेशन होगा तो नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे. ज्ञान योग का क्या है? धीरे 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 प्योरिफिकेशन होगा तो नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे. अष्टांग योग का क्या है? धीरे धीरे प्योरिफाइड होंगे तो नेक्स्ट लेवल पे जाएंगे. और अष्टांग योग करने के बाद भी कोई व्यक्ति कहीं पहुंचता है, भक्ति योगा पे ही आता है. दिस द योगा एवरी वन कैन डू. दिस योगा इज लाइक, यू नो, अब देखो ज्ञान योग कितने लोग हैं इंटरेस्टेड ज्ञान के लिए? बहुत कम दुनिया में अगर हम देखें तो. अष्टांग योग कितने लोग ऐसे आंखें बंद करके हजारों हजारों साल या 100-100 साल मुद्राओं में बैठ सकते हैं? कोई भी नहीं. इस योगा की कोई क्वालिफिकेशन ही नहीं है. हमारा फर्स्ट पैरामीटर क्या था? टू रिलीव अवरसेल्फ्स फ्रॉम स्ट्रेस एंड डिस्ट्रेस, एंजाइटी, डिप्रेशन. उसके लिए हम योगा कर रहे थे. और मॉडर्न एज के लिए क्या है? अब व्हाट इज अवर मॉडर्न एज? आई थिंक आप सबको तो पहले सेशंस में पता लग ही गया होगा कि हमारी 4 एजेस होती हैं, दैट इज सत्युग, त्रेता, द्वापर एंड कलयुगा. तो जो जो कली एज है, जो लास्ट एज है, दैट इज अवर मॉडर्न एज, सो कॉल्ड मॉडर्न एज, जिसमें हम सब कुछ अपने लाइफस्टाइल, अपने ईटिंग हैबिट्स, अपने क्लोथ्स, अपने थॉट्स, सब कुछ मॉडर्नाइज कर चुके हैं, इजंट इट? तो इस मॉडर्न एज में क्या है हमारा योगा? द योगा ऑफ लव एंड डिवोशन इज कॉल्ड भक्ति योगा. एंड दिस योगा ऑफ लव एंड डिवोशन इज विद हुम? And how to do this yoga? Yes, so these 2 things, we are going to cover it abhi. How to do this yoga? Okay, so my next question to all of you is, because now I have realized that my audience is very intelligent, isn't it? So now I'm very sure aap is baar bhi sahi answer dene wale ho. So my answer, my question to all of you is, जब आप किसी से प्यार करते हो, अपने अपने मन में सोच लो, ठीक है, एक एक बंदा सोच लो, क्या वो मम्मी है, क्या बॉयफ्रेंड है, क्या वो मेरी गर्लफ्रेंड है, क्या मेरा बच्चा है, क्या मेरा हस्बैंड है, या मेरा टॉय है, या मेरा कुछ भी है, एक्स वाई जी, ओके. अब आपको मुझे बताना है चैट बॉक्स में लिखकर कि अगर आप किसी से प्यार करते हो तो उसके लिए क्या करोगे, आप उसको आप खुश करने के लिए क्या क्या करते हो, उसको खुश करने के लिए आप क्या क्या करते हो, जिससे वो आपका जो लव्ड वंस है, हाउ डू यू एक्सप्रेस योर लव टू योर लव्ड वंस? बीना शर्मा माता जी इज सेइंग, बाय सर्विंग दैट पर्सन,
Divya Sharma Mataji is also saying by serving that person. Kaise serve? Kaise serve? Kaise? How? How? To take care of them. Sudipta Sinha Mataji, very nice, very sweet answer. Unka dhyan rakke. Yes. Agar jinse hum pyar karte hain, hum unka dhyan rakte hain. Aur? Isme to bahut sari kuch variety nikal ke aa sakti hai. जिससे हम प्यार करते हैं उसका ध्यान कैसे रखते हैं. What make him happy? Beautiful answer. हम वो करते हैं and made them happy. Yes. So true. To always obey them. Wow. Gorangi Roy. Yes. Such nice answers. See the next. अब हमको तो किससे करना है प्यार. कौन किससे करना है हमें प्यार, या हम बोल सकते हैं किससे करना है हमें योग. द सुप्रीम वन, द सुप्रीम लॉर्ड, द सुप्रीम ऑलमाइटी, द सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ द गॉड हेड. सो अगर हम उनको, उनके साथ अपना रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं. जैसा कि थोड़ा कुछ कुछ लिखा है यहाँ पे, हमने स्लाइड में देख सकते हो. ऑफरिंग अ रोज और अ फ्लावर, भगवान से प्रे कर सकते हैं, अपना हृदय भगवान के सामने खोल सकते हैं कि भगवान आज मैं बड़ा दुखी हूँ यार, कुछ तो करो भाई. ऐसा भी बोल सकते हैं, भगवान को भी लगेगा कि यार अरे क्या भक्त है मेरा, मुझसे बात कर रहा है, अरे मजाक कर रही हूँ. ओके, सो कुकिंग फॉर अवर लव्ड वंस, यू नो. ओके, कुकिंग फॉर द लॉर्ड, knowing him, knowing about him. जब तक जानेंगे नहीं तो प्यार कैसे करेंगे, सबसे बड़ी बात है. उनकी सर्विस करके, ये बहुत सारे डिवोटीज ने यहाँ पे आंसर दिया. अवर ब्रिलियंट ऑडियंस एज यूजुअल, obeying his orders, अवर ब्रिलियंट ऑडियंस हैज ऑलरेडी टोल्ड दिस. और अपने आप को बिल्कुल उस व्यक्ति को देकर, अब जैसे मम्मी है, ठीक है, सबकी हमारी मम्मी होंगी ना घर पे. अब मम्मी क्या करती है, हम बोलते हैं मम्मी पानी लाओ, मम्मी पानी लाती है, मम्मी खाना लाओ, मम्मी खाना लाती है, मम्मी आज मुझे ये ड्रेस पहनना है तो मुझे वो ड्रेस लेके दे दो, मम्मी वो भी लेके आती है. अरे मम्मी आज मेरी फ्रेंड आ रही है, मेरे लिए खाना बना दो, चल बेटा तेरे लिए वो भी बना देती हूँ. भाई मम्मी ने ना अपने बच्चों को, अपने आप को पूरा सरेंडर कर दिया होता है. एक्चुअली अगर आपको जानना है ना कि रियल लाइफ में सरेंडर होता क्या है, तो हम देख सकते हैं मदर्स में, जो बच्चे बोले जी बेटा जी बेटा जी बेटा करके अपने आप को पूरा सरेंडर कर दिया. वैसे ही अगर हम योगा, दैट मींस अगर हमें लिंक करना है अपने आप को भगवान को, तो हम आप जो स्क्रीन में ऑप्शंस लिखे हैं, हम इसमें से कुछ कुछ ट्राई कर सकते हैं टू प्लीज द लॉर्ड, ताकि जो फोर्थ लैडर है, जो हमारा फोर्थ पहुंचना है, जो हमारे को पहुंचना है, कहाँ पहुंचना है, फोर्थ लेवल. फोर्थ लेवल क्या था, भक्ति योगा. अब भक्ति जो योगा है, ये हम ऐसे सब कुछ करते हैं, ये सारी चीजें करनी है, इस सब में हमारे पीछे कहाँ क्या छुपा हुआ है, लव, टू रिसीव लव एंड टू गिव लव. प्रेयर इज एन एटीट्यूड और एक्सप्रेशन ऑफ लव. कुकिंग हम किसके लिए कुक करते हैं, जिससे हम प्यार करते हैं. मैं मम्मी आपके लिए खाना क्यों बना दिया, मम्मी आपसे प्यार करती है. नोइंग अबाउट दैट पर्सन, हमको उस बंदे को क्यों जानना है भाई, जानेंगे तभी तो प्यार करेंगे, है कि नहीं. To serve that person, उसकी सेवा करेंगे तभी वो हमसे भी प्यार करेगा और हमारा प्यार भी और बढ़ेगा, उसका कहना मानना. बताओ ऐसे बच्चे किसको पसंद है जो किसी का कहना नहीं मानते. मानो यू हैव अ स्मॉल नेफ्यू और नीज एट होम, हाँ, वो आपको बिल्कुल कहना ना माने तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, बट हमारा वो थोड़ा सा भी कहना माने तो हम तो उस पर अपना वी लव हिम मोर एंड मोर. सो दीज आर दी स्मॉल वेज for expressing our love to the Lord. But how do we know what pleases Lord the most? अब भगवान को क्या पसंद है? अगर मानो कि मुझे यहाँ पे बीना शर्मा माता जी को कुछ प्लीज करना हो, है कि नहीं, तो वो कैसे पता लगेगा, तो कैसे पता लगेगा, मैं उन्हें, वो अपने आप को अनम्यूट करेंगी, मैं उनसे पूछूंगी, वो मुझे बता देंगे, तो मुझे पता लग जाएगा. और अगर भगवान को, स्वयं भगवान को क्या सबसे अच्छा लगता है, तो वो कैसे पता लग सकता है, कौन बताएगा? Some quick guesses. How do we know what pleases Lord the most?
क्विक गेसेस. अगर हमें जानना है कि भगवान को सबसे अच्छा क्या लगता है, क्या वो रोज अच्छा लगता था? बाय रीडिंग शास्त्रास फ्रॉम द स्क्रिप्चर्स. यस यस यस. Let's hear from the Lord. अब एक काम करते हैं, अब बीना शर्मा माता जी से तो हमने पूछा ही नहीं है कि इनको कैसे हम प्रसन्न कर सकते हैं, वो अभी पूछते हैं. अभी पहले भगवान से खुद ही पूछ लेते हैं कि भगवान जी आपको क्या पसंद है. ओ लॉर्ड व्हाट डू यू लाइक. ओ लॉर्ड हाउ कैन आई प्लीज यू. ओ लॉर्ड व्हेन हाउ यू कैन बी विद मी और हाउ आई कैन बी विद यू. ओ लॉर्ड प्लीज टेल मी. ओ लॉर्ड दिस इज द मॉडर्न एज. And what is the yoga I have to do? How do I have to implement this spirituality? How do I have to come close to you? How can I attain you, O Lord? O Lord, where are you? How can I find you? Where do you reside, O Lord? So now comes in front of you what Lord has to say. How we can get him. Practical. अब ये प्रैक्टिकल पार्ट आ गया. तो स्पिरिचुअल रेफरेंसेस में हम देख सकते हैं, सबसे पहला है भगवान क्या कह रहे हैं. ये भगवान कह रहे हैं ना, ये मैं कह रही हूं ना, ये दिव्य शर्मा जी कह रहे हैं ना, ये बीना शर्मा जी कह रही हैं ना, ये गौरांगी रॉय जी कह रहे हैं. ठीक है, दिस इज कमिंग स्ट्रेट फ्रॉम द माउथ ऑफ द लॉर्ड. हरे नाम हरे नाम केवलम कलौ नास्तेव नास्तेव नास्ते वगति अन्यथा. अब देखो भगवान क्या कह रहे हैं, हमारे प्यारे से भगवान, हमारे सुंदर से भगवान. देखिए, फॉर स्पिरिचुअल प्रोग्रेस इन द एज ऑफ कली. ठीक है, ध्यान दीजिएगा. क्या ध्यान देना है? अब ध्यान दीजिएगा कि हमारी जो एज है वो है मॉडर्न. भूलिए नहीं, हम मॉडर्न लोग हैं आफ्टर ऑल, कलयुग के. ठीक है, तो सतयुग में भगवान को प्राप्त करना बहुत डिफरेंट वे था. क्या था डिफरेंट, कौन बताएगा? सतयुग में भगवान कैसे मिलते थे? क्विक आंसर. त्रेता युग में कैसे मिलते थे? क्विक आंसर. एंड द्वापर युग में कैसे मिलते थे? क्विक आंसर. कौन देगा? उसके लिए स्पेशल क्लैपिंग है. आई थिंक ये आपके पुराने सेशन में कवर हो चुका होगा. दिव्या शर्मा हवन. ओके, तो सतयुग में भगवान मिलते थे मेडिटेशन से. जो भी एक एक डिवोटी ने पहले आंसर दिया था कि हाँ ध्यान लगाना सतयुग में, वेरी गुड. तो जो मेडिटेशन था वो था सतयुग के लिए. अपन लोग तो मेडिटेट नहीं कर सकते, बस हाँ 2 सेकंड के लिए कर सकते हैं, उससे बाद में दिमाग कहीं और चला जाता है. फिर सतयुग, उसके बाद त्रेता युग. त्रेता युग में हमें भगवान कैसे मिलते थे? हम भगवान का क्या करते थे? यज्ञ, स्वाहा. हवन में सामग्री डाली, स्वाहा. लकड़ियों को हमने आग दी, स्वाहा. अग्नि उत्पन्न हो गई, स्वाहा. उस समय में सब कुछ प्योर होता था, लकड़ियां प्योर होती थी, घी प्योर होता था, सामग्री प्योर होती थी, पर अब कुछ भी नहीं है, स्वाहा. मुश्किल है हमारे लिए ये युग में करना. द एज ऑफ कली क्या कहती है भैया? पहले जो त्रेता, वेरी गुड, जो जो ये एस टी जी, यस. सो क्या है द्वापर युग? जब आया तो डीटी वर्शिप थी. डीटी वर्शिप में क्या था? भगवान को बड़े बड़े चांदी नहीं सोने की थालियों में भोजन खिलाया जाता था. बड़े बड़े टेम्पल्स बनवाए जाते थे सोने के. भगवान की सारी प्लेटें सोने की, भगवान के मुकुट सोने के, बड़े बड़े वो क्या होते हैं जिस पे दान देते हैं ना, दान पेटी, वो भी बड़ी बड़ी सोने की होती थी, क्योंकि लोग सोना उसमें दान करके जाते थे. अब भी तो क्या है कि हम सोने का एक लॉकेट भी पहनने से पहले सोचते हैं कि कोई बाहर चेन स्नैचिंग ना हो जाए. अब कलयुग के लिए क्या है? स्पिरिचुअल रेफरेंस आइए रीड करते हैं. द एज ऑफ कली, देयर इज नो अल्टरनेटिव. देयर इज नो अल्टरनेटिव. भगवान कह रहे हैं देयर इज नो अल्टरनेटिव टू द होली नेम. होली नेम मतलब भगवान के नामों के उच्चारण के अलावा कोई उपाय नहीं है.
कोई उपाय नहीं है और कोई उपाय नहीं है. एंड द होली नेम ऑफ द लॉर्ड, भगवान के नाम हो. भगवान खुद कह रहे हैं कि मैं कलयुग में अपने नाम में ही छुपा हुआ हूं. आप मेरा नाम लो, मैं उसके अंदर ही प्रकट हूं. आप मेरा नाम लो, मैं वहीं हाजिर हो जाऊंगा. जैसे आपने द्रौपदी की कहानी भी सुनी होगी, उन्होंने क्या अपने सपने आपको क्या बोला था, गोविंदा गोविंदा गोविंदा. अब गोविंद बोलते भगवान जी प्रकट हो गए, क्योंकि नाम में ही भगवान है. ओके, दूसरा रेफरेंस है कली संतरण उपनिषद से, जिसमें भी क्या बता रहे हैं, द 16 नेम्स ऑफ द हरे कृष्ण महामंत्रा. अब ये भगवान बता रहे हैं कृष्णा यजुर्वेद में, मतलब फ्रॉम कृष्णा यजुर्वेद, एक ये वेद है, उसमें एक कली संतरण उपनिषद है. तो उपनिषद में भगवान सेम स्वयं बोल रहे हैं. अब भगवान ने यह मंत्र दिया है, अब ये हम मंत्र नहीं दे रहे हैं, ये इस्कॉन मंत्र नहीं दे रहा है, ये कोई योगी या कोई पंडित जी कोई मंत्र नहीं दे रहे हैं. ये मंत्र कहाँ से आ रहा है, स्वयं फ्रॉम द माउथ ऑफ द लॉर्ड. अब लॉर्ड क्या कह रहे हैं, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. अब क्या कह रहे हैं भगवान की ये मंत्र है, इस मंत्र में अंदर छुपा हुआ हूं. जैसे ही तुम इस मंत्र का उच्चारण करोगे, मैं धीरे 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 तुम्हें एनलाइटमेंट दे दूंगा और अंदर जो मैं छुपा हुआ हूं मैं वो तुम्हें मिल जाऊंगा. डिस्ट्रॉयज ऑल द इनऑस्पिशियसनेस ऑफ दिस एज. ये जो कलयुग है ना, इसकी बड़ी अच्छी कुछ खासियत बातें हैं. अब क्या खासियत बात है इस कलयुग की, इस कलयुग में हर किसी व्यक्ति की उम्र बड़ी छोटी होती है. पहले लाखों साल होती थी, फिर 10,000 साल, फिर 1,000 साल, फिर 100, और अब तो देख लो कोई 70, 80, 90 साल भी जी जाए तो इट्स लाइक वाओ, लंबी उम्र के जिए भैया. पर आने वाले कलयुग में क्या लिखा उपनिषद में, आने वाले एज में लोगों की साल उम्र रह जाएगी 20 ईयर्स. लोग मतलब बच्चे पैदा कर सकते हैं लोग इन द एज ऑफ ओनली 9 ईयर्स. दिस इज लाइक स्क्रिप्चर्स हैज फोरकास्टेड द कलयुग. तो यहाँ पे क्या कह रहे हैं, जो कलयुग है, कलयुग की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, जैसे पानी की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, गीला करेगा. लाइट की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, रोशनी देगा. फायर की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, हीट देगा, लाइट देगा, है ना. इसी तरह कलयुग की कैरेक्टरिस्टिक क्या है, सबकी एज छोटी होगी, सबका मिसफॉर्च्यून होगा, सब जगह लड़ाइयां ही लड़ाइयां होंगी, सब जानवरों को भी खाना चाहेंगे, और कोई किसी का सगा नहीं होगा, सब लड़ते रहेंगे, सब जगह दुख ही दुख है, कोई खुशियां उनको कहीं नहीं मिलेगी सिवाय एक चीज में. भगवान कह रहे हैं कि कहीं खुशी नहीं है पूरे कलयुग में, कोई भी खुश नहीं रह सकता पूरे कलयुग में. पर एक चीज है, क्या कह रहे हैं, सिर्फ एक चीज से हम अपने लाइफ के सारी इनऑस्पिशियसनेस को खत्म कर सकते हैं. जितने भी हमारे लाइफ में दुख, दर्द, कलेश, डिप्रेशन, एंजाइटी, स्ट्रेस, मैनिपुलेशंस, जितने भी हमारी नेगेटिव एनर्जी है, जो हमारा मन है योग करने के लिए एलिजिबल ही नहीं है, भगवान क्या कह रहे हैं, सब कुछ डिस्ट्रॉय कर दूंगा. करना क्या है, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. वाह, क्या बोले भगवान. ओके, अब क्रिश्चियनिटी क्या कहती है, क्रिश्चियनिटी कहती है कि क्राइस्ट ग्लोरिफाइड द लॉर्ड्स होली नेम बाय सेइंग आवर फादर हु आर्ट इन हेवन हॉलोड बाय थाय नेम. मतलब कि आपने देखा होगा कि क्रिश्चियंस लोग की एक रोजरी होती है, एक माला जिसपे वो क्राइस्ट का नाम जपते हैं.
सिखिज्म में भी देखा होगा आप सबने, जब गुरुद्वारे में जाते हैं वो सुबह सुबह क्या करते हैं, माला करते हैं। इस्लाम में भी आपने देखा होगा वो तस्बीह करते हैं रिपीटेडली, अल्लाह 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 अकबर अकबर अल्लाह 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 का नाम लेते हैं, चैंटिंग वो भी कर रहे हैं सेक्रेड नेम्स की, है कि नहीं? सिर्फ अपन लोग, हम लोग ही नहीं करते, इस्लाम वाले भी करते हैं, सिखिज्म भी करते हैं, क्रिश्चियनिटी भी करते हैं, बुद्धिज्म, वाह, जो आपने देखा होगा जो बुद्धिस्ट लोग होते हैं, डिवोटीज होते हैं, वो भी बीड्स में क्या करते हैं, ऑल्सो प्रैक्टिस रिपीटेशन ऑफ द नेम लॉर्ड बुद्धा। सभी सभी रिलीजन में, सभी रिलीजन में क्या हो रहा है, सभी रिलीजन में चैंटिंग हो रही है, चैंटिंग चैंटिंग द होली नेम्स ऑफ द लॉर्ड, क्या हो रहा है, चैंट करना, उच्चारण करना, भगवान के नामों का उच्चारण करना। सो आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू प्लीज, आई थिंक ये लास्ट रिक्वेस्ट है आज के सेशन की, हाँ इसके बाद कोई रिक्वेस्ट नहीं करूंगी, पक्का प्रॉमिस। एक रिक्वेस्ट ये है कि क्या आज हम भी ये जो प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है उसको कुछ हम कुछ प्रैक्टिकली अप्लाई करके देखें क्या, वो है आर यू ऑल रेडी टू एक्सपीरियंस चैंटिंग, क्या बोलते हो, कुछ 5 मिनट्स के लिए कुछ योगा करके देखें, द योगा फॉर द मॉडर्न एज, द प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन। हाँ ओके, थैंक यू, आप सब बहुत अच्छी महान ऑडियंस हैं, ऐसी ऑडियंस सबको मिले। सबको क्या करना है, अपने आप को क्या करना है, वीडियो कॉल पे लेके आना है मेरे साथ, वीडियो सबको अपनी चालू करनी है, ओके। और हम क्या करने वाले हैं, एक योगा, योगा है दैट इज द रेपिटेशन ऑफ द होली नेम। सो अभी तो आपके पास शायद अभी माला नहीं है, जैसे सब रोज जब क्रिश्चियंस हैं वो और बीड्स में भी करते हैं, कुछ तब्जी भी करते हैं और सब माला में करते हैं। सो अभी आपके पास माला नहीं है, बट आई हैव अ माला, या सो आप सब मेरे साथ, हम सब क्या करेंगे, वी विल सिट स्ट्रेट, ओके, एंड आई एम ऑल्सो गोइंग टू क्रॉस माई लेग्स, यू वॉन्ट टू बी टेक योर कम्फर्टेबल पोजिशन, आप भी कम्फर्टेबल पोजिशन ले सकते हो, ओके। करना क्या है हम सबको, वी हैव टू चैंट वन राउंड, ओके। अब वन राउंड मतलब एक ये बीट, ये होता है बीट बैग, जिसमें हम अपनी बीड्स को या अपनी माला को सीक्रेटली रखते हैं। एंड द फर्स्ट मनका, यू कैन सी हियर, कैन यू सी एवरीबॉडी, यस, ये जो फर्स्ट बीड होती है यहाँ पे, इस पे हम एक मंत्र का उच्चारण करते हैं एंड देन वी स्टार्ट विद दिस चैंटिंग। हम देख सकते हैं ये जो एक फोटो बनी हुई है यहाँ पे कि हाउ दिस पर्सन इज चैंटिंग बाय सिटिंग बैक स्ट्रेट, एंड अगर आपको आंखें खोलनी है तो खोल भी सकते हैं, बट काम क्या करना है, दो चीजों पे आपको ध्यान रखना है। अच्छा, आई कांट सी एवरीबॉडी ऑन वीडियो, वन सेकेंड, सबका वीडियो तो आई थिंक चालू नहीं है, आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू टू प्लीज कम ऑन वीडियोस। सुदीप्ता सिन्हा मादा जी को आई कैन सी, रेस्ट आई कांट सी एनीबॉडी ऑनलाइन, बीना शर्मा माता जी थैंक यू फॉर कमिंग ऑन वीडियो, दिव्या शर्मा माता जी आपका फोटो या ये आप ही हो, ये आपका फोटो तो नहीं, आप ही हो ना, अच्छा ओके, सो 3 devotees आर विद मी, रेस्ट पुष्पा माता जी थैंक यू, सबीना माता जी थैंक यू, संचाली माता जी थैंक यू, सुदीप्ता सिन्हा माता जी वी आर वेटिंग फॉर यू,
rests. I think 3-4 devotees are still not here. We are waiting for all of you. Diksha Sharma, Durga Sharma, Asha Pradhan. If all of you can come. That will be the real success of our yoga. So today, for the who all are going to experience it for the first time, कौन पहली पहली बार ये modern age का yoga करने वाले हैं हमारे साथ chanting yoga, कौन पहली बारी करेंगे? सब कर चुके हैं पहले? नहीं माता जी, पहली बारी करेंगे? यस माता जी। वाह, और कौन करेगा पहली बारी? सो एवरीबॉडी इज रेडी? हाँ, ऑलमोस्ट एवरीबॉडी इज रेडी। ओके, सो माला लेना है हमें सबसे पहले, देन सब अपने आप को अनम्यूट कर सकते हैं 10 मिनट के लिए। ओके, अनम्यूट कर सकते हैं, सो दैट यू कैन ऑल्सो हेयर मी, आई कैन ऑल्सो हेयर यू, यू कैन ऑल्सो सी मी, आई कैन ऑल्सो सी यू। एक मंत्र बोलने के बाद, ये जो हरे कृष्णा महामंत्र आपको स्क्रीन पे दिख रहा है क्या, इसको वी हैव टू चैंट विद अवर टंग एंड हियर विद अवर इयर्स। दिस एक्टिविटी वी हैव टू डू। अब इससे होता क्या है, जब हम भगवान का नाम अपनी टंग से लेते हैं, हमारे ईयर्स से हमारे हृदय तक पहुंचता है, और जितनी भी हमारे हृदय में जो डस्ट एक्यूमुलेटेड होती है फ्रॉम टाइम एंड इमेमोरियल, मतलब हमारे इस बर्थ से पहले जितने भी हमने, कितने भी हमारी जो अनवांटेड डिजायर्स हैं, अनवांटेड थिंकिंग है या थॉट्स हैं, वो सब कुछ क्लेंज होता है। तो नाम में, इस चैंटिंग ऑफ द होली नेम में इतनी पावर है, इतनी पावर है कि हमारी लाइफ में जितनी इनऑस्पिशियसनेस है सबको हटाता है, हमारे आसपास के एनवायरनमेंट में जितनी भी नेगेटिव एनर्जीज है उस सबको डिस्ट्रॉय करता है। इनफैक्ट अगर कोई घोस्ट भी होते हैं, दे ऑल्सो रन अवे। दिस मंत्रा है सो मच ऑफ पोटेंसी, और इस मंत्रा को की उच्चारण से इन आवर कम्युनिटी वी हैव सीन दैट पीपल हु आर हिप्पीज, हिप्पीज समझते हो, नो सिविलाइजेशन, have become great saints just by chanting this mantra. Karna kya hai? Only repeating it prayerfully, because kya hai? This is a yoga of love. So we have to chant with love so that the Lord hears and Lord gives reciprocation to us in the form of love. Okay? So chanting this mantra with love and devotion is the art, is the yoga for the modern age. So hum sab abhi ek saath karenge chanting, so that all of us can please the Lord. Okay, so sab mere peeche peeche mat pe bolenge Jai Shri Krishna Chaitanya, Jai Shri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Prabhu Nityananda, Prabhu Nityananda, Shri Advaita Gadadhara, Shri Advaita Gadadhara, Shri Vasadi, Shri Vasadi, Gaur Bhakta Vrinda, Gaur Bhakta Vrinda. So now the mantra is on the screen. We have to chant one mantra on one bead. जैसे मैं आपको एग्जांपल के तौर पे दिखा रही हूँ, अभी स्टार्ट मत करना। जैसे मैंने अगर ये बीट पकड़ा है तो आई एम सेइंग हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। देन मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट बीट आई विल से हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे।
जितना प्रेम आप दे सकते हो भगवान को, आपके पास एक यही मौका है. सिर्फ चैंटिंग ये ऐसा तरीका है जिसमें हम भगवान को अनलिमिटेड लव दे सकते हैं और बदले में भगवान से अनलिमिटेड लव प्राप्त कर सकते हैं. सो वी कैन प्रे टू द लॉर्ड कि हे भगवान, अगर मुझसे कोई गलती हुई है तो मुझे माफ कर देना. अगर मेरे अंदर कोई कमी है जो मुझे आपके पास नहीं आने दे रही तो उसको दूर कर देना. मेरे में जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, मेरी लाइफ में जितनी प्रॉब्लम्स हैं या मेरे एनवायरनमेंट में जो भी नेगेटिविटी, सबको आप दूर कर देना. क्यों? क्योंकि मैं मेरी लाइफ से जितने भी ऑब्स्टिकल्स हैं जो मुझे आपसे लिंक करने में रोक रहे हैं, जो मेरे अंदर भी सोल है वो एकदम alone hai, that soul wants to come to you. Please allow me, oh Lord, to come to you. So you can pray wonderfully to please the Lord, and by that you will feel so purified. If you will do with love, if you will do with devotion, and if you will do prayerfully, this yoga will take you back to Krishna. कृष्णा अपने आप को रोक ही नहीं पाएंगे आपके पास आने के लिए. That's my promise. So we will do one chant, one mala together, okay? Mantra is on the screen. You can see the mantra and repeat with me, okay? Everybody is unmuted. I can still see few devotees. They have muted themselves. We are waiting for others to come, okay? So we are starting. Thank you. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, Ram Ram, Hare Krishna, Hare Krishna, Ram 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 Ram, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Ram, Ram Ram,
हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे हरे कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण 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 हरे हरे राम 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 हरे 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 कृष्ण कृष्ण
We will repeat that the first mantra that we recited, which was the first mantra that we said to forgive, to ask forgiveness from the Lord for any offense, for any distraction, or for any other activity or any other second or moment wherein we were unable to hear the mantra. So we seek forgiveness from the Lordships by reciting the mantra. So please recite with me again. Jai Shri Krishna Chaitanya. Prabhu Jai Shri Krishna Chaitanya. Prabhu Nityananda. Prabhu Nityananda. Shri Advaita Gadadhara. Shri Advaita Gadadhara. Shri Vasadi. Shri Vasadi. Gaur Bhakta Vrinda. Gaur Bhakta Vrinda. So I thank you, all of you, to take part in this small activity. And I would like to know from each one of you, did you feel something during chanting or after chanting? Anything you want to share? Your experience of those who have been chanting and those who have chanted for the first time. How do you feel when you were praying to the Lord by reciting his names? Because in the PPT we have learned that how to come close to you, the Lord himself has told us by reciting this mantra. So after recitation of this mantra, I would like to know your realizations and how do you feel? You feel same, or you feel some change, or you feel something good, or you are not feeling good? Anything. Peace and sense of security, feeling good and energetic, peace, love of Lord Krishna, also mind gets peaceful. I am waiting response from others also. By reciting this mantra or by chanting this mantra, you know what is the meaning of this mantra, by the way? Or you would like to know the meaning of this mantra? One second.
So yeah, okay. So you want to know the meaning of this mantra. Anybody who knows, nobody knows the meaning of this mantra. So I would like to tell the meaning of this mantra. Sorry, I was seeing your messages. Okay. So the meaning of the mantra is Hare. Hare means the Lord Hari. Hari is another name of Krishna. Hare also means Srimati Radharani, the topmost devotee of Lord Krishna. So we are begging Lord Radha, because we are begging Radha. Radharani is the greatest devotee, and her another name is Hara. So from Hare, from Hara, we are saying, we are begging, O Lord, the topmost devotee, you are so much absorbed, so much absorbed in the service of Krishna. Please allow me also to serve your Krishna. So this is a mantra, mantra. जो मन को तार देता है वो है मंत्रा, मतलब जो मन को डिलीवर कर देता है वो है मंत्रा. सो दिस हरे मीन्स श्रीमती राधा रानी, एंड कृष्णा ऑफ कोर्स मीन्स कृष्णा. सो हम रिक्वेस्ट करते हैं या मांगते हैं भगवान श्रीमती राधा रानी से कि हमें भी वो कृष्ण की सेवा में लगाएं. और सेवा में क्यों लगाएं? क्योंकि हम किसी से प्यार करते हैं, ये पता कैसे लगेगा? ये पता कैसे लगेगा कि हम किसी से प्यार करते हैं? अगर हम किसी की सेवा करते हैं तो हम उससे प्यार करते हैं, और हम किसी की सेवा नहीं कर रहे होते हैं तो हमें पता लग जाता है कि हम उससे प्यार नहीं करते हैं. सो हम उस प्यार के लिए, उस लव के लिए, हम वी आर रिक्वेस्टिंग द प्योरेस्ट डिवोटी ऑफ दिस यूनिवर्स. To give us the service. Another direction we can see that Hara is the energy, and Lord, the energy of the Lord, the energy of the Lord Krishna. जैसे कि समझते हैं हम, जैसे राम की जो energy है वो है सीता, शिव जी की energy कहाँ से आती है? पार्वती. उसी तरीके से हम पहले भगवान से रिक्वेस्ट करते हैं, और हम उनकी शक्ति से शक्ति मांगते हैं. सेकंड, हम समझते हैं कि जो मदर है हमारी, हम अपनी मदर श्रीमती राधा रानी से रिक्वेस्ट करते हैं कि ओ मदर, प्लीज टेक मी टू दी फादर. ओ मदर, हरे कृष्ण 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 हरे हरे. मतलब एक ऐसा, जब बच्चा, एक जो छोटा बच्चा है, जब अपनी मदर को बुलाता है तो बहुत रो रो के बुलाता है, मम्मी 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 मम्मी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ. तो जितनी इंटेंसिटी से बुलाता है, हम उतनी ही इंटेंसिटी से उसकी मम्मी सारे काम छोड़ के उसके बाद वापस आ जाती है. सो वी आर बेगिंग श्रीमती राधा रानी. वाई? बिकॉज शी इज वेरी मर्सीफुल. वी कॉल हर मदर बिकॉज शी इज दी ओशन ऑफ मर्सी. सो हम प्रार्थना कर रहे हैं श्रीमती राधा रानी से कि ओ राधा रानी, प्लीज टेक अस टू कृष्णा, प्लीज टेक अस टू कृष्णा, प्लीज आस्क कृष्णा टू एक्सेप्ट मी. एंड शी इज सो मर्सीफुल. वो कृष्णा से जाके बोलते हैं कि अरे कृष्णा, मेरे में तो बहुत खामियां हैं, आप इस डिवोटी को अपने पास ले लो ना, आप सबीना प्रधान को अपने पास ले लो ना, आप गौरांगी रॉय को अपने पास ले जाओ ना, ओ कृष्णा ये पुष्पा चित्री को अपने पास ले लो ना, ओ कृष्णा ये दिव्या शर्मा, बीना शर्मा, दुर्गा शर्मा, इन सबको अपने पास ले लो ना. तो क्या करते हैं जब हम हरे कृष्ण बोलते हैं, ये हरे जैसे ही सुनते हैं हरे का नाम, कृष्णा भागे आते हैं. जैसे ही सुनते हैं हरे का नाम, कृष्णा भागे आते हैं.
और फिर कृष्णा हमें अपनी सेवा में लगा के हमको इतना प्योरीफाइड कर जाते हैं, इतने प्योरीफाइड कर देते हैं कि हम भगवान के पास की सेवा करने के लिए एलिजिबल बनते हैं ना। जब एलिजिबल तो उससे पहले हमें प्योरीफाइड होना होता है। तो ये प्योरिफिकेशन का ये जो प्रोसेस है ये भगवान के मंत्रों के उच्चारण से ही आता है। सो वी बेग फॉर दिस सर्विस टू गेट प्योरिफाइड सो दैट वी बिकम एलिजिबल टू गो टू हिम। एंड हरे राम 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 हरे हरे, मतलब हरे राम। तो यहाँ पे हम डिनोट कर सकते हैं हरे जो वो क्या है, एनर्जी। राम की एनर्जी कौन है, सीता मैया। तो हम सीता माता से भी प्रार्थना कर रहे हैं। दूसरा एक और मीनिंग भी है इसका कि हरे राम मतलब, तो जब हम राम बोलते हैं तो वो बलराम भी हो सकते हैं। आई नो मतलब कुछ डिवोटीज को पता होगा बलराम इज दी एल्डर ब्रदर ऑफ कृष्णा। अभी थर्ड को उनका बर्थडे भी है। सो बहुत जैसे कृष्णा का बर्थडे होता है तो हम बहुत धूमधाम से सेलिब्रेट करते हैं, तो बलराम के बर्थडे में भी हम उतने ही सेलिब्रेट करते हैं। सो आपके नियरेस्ट टेम्पल में दी यू मस्ट बी नोइंग कि प्रोग्राम होने वाला होगा। सो दिस मंत्रा डिलीवर्स अस फ्रॉम ऑल दी सिनफुल रिएक्शंस। दिस मंत्रा डिलीवर्स अस फ्रॉम ऑल द सिनफुल टेंडेंसीज, फ्रॉम लस्ट, एंगर, ग्रीड, इल्यूजन, bewilderment, loss of intelligence, from all the problems in our heart which is stopping us to go to Krishna. This Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, is japa, yoga se we can purify ourselves. So this is a mantra for begging forgiveness, begging service from the Lord. Anything you want to ask, you can write down in the chat box. पुष्पा जी रोड, हरे मीन्स राधा रानी और कृष्णा मीन्स कृष्णा, मीन्स कृष्णा हिमसेल्फ एंड राम मीन्स बलराम विच मीन्स पावर। यस यू आर राइट माता जी, स्पिरिचुअल पावर। सो हेयर आई एंड the presentation. We can have some questions. Hare Krishna. Am I audible? Yes. So, if anyone has any question, you can ask Mataji about chanting. Or... Divya Sharma, Mataji has written, how many times we should chant in a day? Yeah. Very good question. We should chant minimum 16 rounds. That means we should chant at least 2 hours in a day. 2 hours in a day we should chant. But if we are unable to start with 2 hours, we should give as much time as it is possible for us to give. Maybe at least 4 rounds, maybe half an hour says like 2 rounds. So this yoga, I want to ask from all of you,
and I want a commitment from all of you that how many rounds each one of you will do every day. Minimum. Because see, we have spent around 1 hour or so in this session to know about the yoga for the modern age. And if we are not giving commitment to do it, then there will be no change in our life. If we want change, if we want permanent happiness, if we want the mercy of the Lord, then we should come out and give promises and take commitments that yes, I am going to do it. Then only we will feel the bliss in our life, isn't it? But if we'll not do anything and we are just expecting ki bina chanting ke sab kuch ho jaye, then it is little difficult na. So I request, if you like my session, if you like, then I can come to know by your message on the chat box that how many of you will do how many rounds. And this is the promise you are giving it to Krishna, that yes, Krishna. Sudipta Sinha is saying that she will try to do 16 rounds, but minimum 2 rounds every day. Pushpa Mataji saying 16 rounds. If you will try for 2 hours, you can easily do 16 rounds every day. And you will see the power of chanting. You will have a beautiful glow on your face. You will have peace in your mind. You will have calmness in your thoughts. You will have such a steady day. You will love everybody. You will not get agitations of lust, anger, greed, anything. Anything which is unwanted can be cured easily just by chanting and hearing attentively. And if you want to see results, you can see within just 1 day. एक दिन आप अच्छी माला करके देखो. अच्छी माला मतलब सिर्फ ध्यान पूर्वक सुनो और बोलो और सुनो. उसी दिन आप देखना. Everybody in your family will say, अरे पुष्पा आज तो बड़ी बदली बदली लग रही हो भाई, आज क्या कमाल है. Then you can say, I chanted 16 rounds very attentively. Divya Sharma Mataji is asking, we should chant in the morning or we can chant in the evening also. She will chant 16 rounds. You can chant anytime. But subha hota hai mode of goodness. Dupahar mein hota hai mode of passion. Aur raat mein hota hai ghor ignorance. That means tamogun. Jo subha hota hai na, jo subha ka samay hota hai. सुबह का समय इतना अच्छा होता है, इतना पीसफुल होता है कि आपको कोई चैंटिंग में डिस्टर्ब करने वाला नहीं होगा. बट अगर आप रात को लेके बैठोगे तो मम्मी बोलेगी बेटा सामान ले आओ, पापा ले बोलेंगे बेटा ये काम कर दो, बच्चे बोलेंगे अरे मम्मी खाना खिला दो, हस्बैंड बोलेगा अरे बेटा मेरा ध्यान नहीं रखती तू माला कर रही है, कुछ तो कर मेरे लिए. तो मॉर्निंग में क्या है, जो एक भक्त होता है ना, भक्त भगवान का, वो तब भगवान को याद करता है जब पूरी दुनिया सो जाती है, जब पूरी दुनिया सो रही होती है सुबह 4 बजे से लेकर 6 बजे तक, 8 बजे तक. दैट इज द बेस्ट टाइम टू चैंट इन द मॉर्निंग. दोपहर में खाना बनाना होगा, फिर ऑफिस जाना होगा, ट्यूशन पढ़ना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा. यू विल नॉट बी एबल टू टेक द बेस्ट रिजल्ट. इफ यू वॉन्ट बेस्ट रिजल्ट, डू इट इन द मॉर्निंग. एंड इफ यू वॉन्ट सो रिजल्ट, do it in afternoon. And if you want no result, less result, distraction, then night. But kar hi rahe ho itni mehnat, to subah hi kar lo. Some more questions? Hare Krishna Mataji. Hare Krishna. Mataji, jab mala karne baithte ho to bahut sara
इधर उधर ध्यान भटकता है, तो हमें क्या सोचना चाहिए माला करते वक्त? हमको सोचना चाहिए माला करते वक्त जब हमारा ध्यान भटकता है, कि मैं यहाँ पे बैठ रहा हूँ भगवान से एक लिंक बनाने के लिए, टाइम पास के लिए नहीं बैठ रहा हूँ मैं। टाइम पास करना है तो उससे अच्छा यूट्यूब में कोई कोई पिक्चर ही देख लो, टाइम पास ही करना है तो, है कि नहीं? टाइम वेस्ट ही करना है तो कुछ और ही कर लो। आपको पता होना चाहिए कि आप माला क्यों कर रहे हो। हम ये जो माला कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं कि जो हमारा माइंड है, जो अर्जुन भी बोलता है कि हे भगवान मेरे से मेरा माइंड कंट्रोल नहीं हो रहा है तो मैं क्या करूं, तो फिर भगवान क्या बोलते हैं, कार्पण्य दोष पद स्वभाव। मतलब भगवान जब वो कह रहा है कि मैं भगवान अपने आप को सरेंडर कर रहा हूँ, 2.7 भगवद गीता में कहता है, अर्जुन कहते हैं, तो वो क्या करता है कि जो भगवान कह रहे हैं ना फिर वो सुनने लग जाता है। पहले अगर आपने कभी सुना हो किसी सेशन में, पहले अर्जुन क्या बोलते हैं भगवान को, अरे भगवान मैं कैसे युद्ध करूं, मेरे तो बड़े बुजुर्ग वहीं पे खड़े हैं युद्ध में, मैं कैसे मारूं, अरे भगवान औरतों तो बेचारी विधवा हो जाएंगी, अरे भगवान, मतलब वो इतना अपना दिमाग लगाता है, अरे भगवान मैं ये कैसे करूं, वो कैसे करूं, इसका क्या होगा, उसका क्या होगा। फिर जब वो सोच लेता है ना कि भाई मैं तो अब बैटल हार मतलब लड़ ही नहीं सकता, अब तो भगवान मेरे में तो क्षमता ही नहीं है लड़ने की, अब जो तुम बोलोगे मैं तुम्हारा, तो वो क्या करता है भगवान को अपना गुरु मान लेता है और युद्ध लड़ने चला जाता है, जो भगवान कहते हैं वैसा वैसा सब कुछ करने लग जाता है, अंत में उसकी जीत हो जाती है। अब आपको भी वही करना है, जब माला करते हैं तो माला करते हुए ध्यान इधर उधर भटकता है, बट भगवान ने क्या बोला है, भैया कुछ मत करो, बैठो एक जगह, ठीक है, बैठने के बाद जो बोल रहे हो वो सुनो। अब जैसे आप कोई क्लास अटेंड कर रहे हो स्कूल में कॉलेज में, अब क्लास में बैठे हो और अगर आप क्लास में लेक्चरर की सुन ही नहीं रहे तो क्लास में बैठने का आपको गेन नहीं मिलेगा, मतलब देयर इज नो रस इन द क्लास। आप बोलोगे अरे टीचर को ही नहीं पढ़ाना आता यार, अरे टीचर ही ऐसी है यार, अरे ये मैथ मतलब क्या बोलती, मतलब आपका जो यू विल नॉट रिलिश इट। जब आपका ध्यान भटकता है आपको फर्स्ट स्टेप क्या करना है, एक क्लीन एनवायरनमेंट में बैठना है। सेकंड स्टेप आपको क्या करना है, अपने पास एक कृष्णा की बहुत अच्छी सी एक सुंदर सी आप फोटो रख सकते हो, फोटो रख सकते हो आप भगवान की अपने पास, ऐसी आपको एक फोटो दिखती है आप मेरी स्क्रीन पे, हाँ आप ऐसी सुंदर सी फोटो आपको दिख रहे हैं, आपको कौन दिख रहा है स्क्रीन पे, राधा कृष्ण जी, हाँ वेरी गुड, राधा जी और कृष्ण जी, यस, इतना फोटो, इतना सुंदर फोटो अपने घर में ले आओ, इतना सुंदर फोटो अपने घर में ले आओ कि उसके अलावा आपका कुछ मन ही ना करे देखने का। आप इस फोटो को रखो अपने सामने और उठाओ अपना ऐसे बीड बैग, और जब आपका मन करे ना, जब आप बोलते हो हरे कृष्ण तो आप देखो हरे को, जब कृष्ण बोलते हो तो कृष्ण को देखो, हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। अब इतना सुंदर लैमिनेशन देखते हुए जब इतना सुंदर भगवान का नाम का उच्चारण करोगे तो कैसे आपका दिमाग कहीं और जाएगा। बैठो अच्छे से आसन में बैठना, स्ट्रेट पोस्चर पे भगवान का फोटो रखना, अपने माइंड में प्रेयर्स को इन्वोक करना, प्रेयर करते रहना कि हे भगवान प्लीज एक्सेप्ट मी, हे भगवान मैं ये माला कर रहा हूँ, मेरी इस माला को आप एक्सेप्ट करना, प्लीज मेरा ध्यान कहीं भी और मत जाने देना, और उन्हीं को देखते देखते उनके नामों का उच्चारण करते रहना। मोबाइल को कृपया स्विच ऑफ कर देना उस आधे दो घंटे के लिए, या साइलेंट पे कर देना, ठीक है, और किसी और सबको बोल देना कि मैं अभी बिजी हूँ, आई एम डूइंग माय मेडिटेशन, आई वांट टू कॉन्सेंट्रेट, एंड जब तक मैं मेडिटेशन करूँ मुझसे कोई उस समय के लिए कुछ भी बात ना करे फिलहाल। जब आप ऐसे कॉन्सेंट्रेट करोगे और जब आप भगवान को ऐसे पुकारोगे, एक जो ऐसी मदर मतलब बच्चा रोता है अपनी मदर के लिए, वैसे जब आप उन्हें कॉल आउट करोगे, देन ऑब्वियसली यू विल डेवलप द टेस्ट बाय गेटिंग इट्स रिजल्ट। जब आप ये मेडिटेशन करोगे और जब आपको फील होएगा दैट आई एम फीलिंग सो प्योरिफाइड, माई डे वॉज सो गुड यस्टरडे बिकॉज आई डिड माई मेडिटेशन सो वंडरफुली,
एंड धीरे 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 ना करते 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 यू विल एक्सेल ग्रेजुअली. तो भगवान क्या कहते हैं, प्रैक्टिस मेक्स द मैन परफेक्ट. यस परफेक्ट. यस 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 यस. सो आपको इतना अच्छे से अपना अटेम्प्ट देना है कि भगवान आपका दिल पहले ही चुरा लें. इससे पहले कि माया आपका दिल चुराए, पहले ही अपना दिल भगवान को दे दो, ताकि बचे ही ना कुछ दिमाग में आने के लिए, कोई कोई सोर्स ही ना बचे कि आपका मन कहीं और विचलित हो. थैंक यू माता जी. थैंक यू. एक क्वेश्चन था ना स्टार्टिंग में, कोई पूछ रहा था पर फर्स्ट क्वेश्चन दिव्या शर्मा माता जी 16 राउंड्स करेंगी, पुष्पा माता जी 16 राउंड्स, दीप्ता सिन्हा माता जी 16 राउंड्स. व्हाट अबाउट अदर्स? ओनली 3 डिवोटीज आर गोइंग टू चैंट 16 राउंड्स एंड व्हाट अबाउट देम? व्हाट अबाउट अदर्स? यू हैव नॉट लाइक दिस सेशन किया? वेयर आर यू माय डियर फ्रेंड्स? गौरांगी रॉय 16, वाओ मजा आएगा. सब 16 राउंड्स करेंगे हां, सब साथ में कर लिया करेंगे फिर तो. सुबह सुबह वी कैन ट्राई 16. वाओ सबीना प्रधान माता जी, सुबह सुबह सब एक जूम में इकट्ठे आ सकते हैं, देन वी कैन चैंट. ओके दुर्गा इज सेइंग, दुर्गा माता जी सेइंग आई विल डू हाउ मच आई कैन. नो यू हैव टू टेक अ प्रण दैट एटलीस्ट यू विल डू 4 राउंड. Tell Krishna on the screen, on the chat box, Krishna, I am going to chant 4 rounds for you so that you come and steal away my heart in those 4 rounds. Oh, Krishna, write down. Durga Sharma Mataji, Krishna is reading your chat box. Wow. Diksha Sharma Mataji is writing 4 or 5 rounds. So Krishna is going to come and seal your heart in those 5 rounds. So this is the commitment. Durga Sharma Mataji, Krishna is still waiting for your commitment. Yeah, I will do 4 rounds, Durga Mataji. Thank you. Okay, so Dipta Sinha Mataji, she has already given a vow. Or no. Okay, so Dipta Sinha Mataji has given, Gaurangi Roy has given. Pushpa Mataji, 16 rounds, thank you. Divya Sharma Mataji, 16 rounds, thank you. Beena Sharma Mataji. Oh, Beena Mataji, aap peeche kaise reh gaye? You have to mention on the screen. Krishna is reading your messages. Diksha Sharma Mataji, 5 rounds. Hari Bol. So, Beena Pradhan. So, Beena Pradhan Mataji. 16 rounds, thank you. Durga Sharma Mataji, done. Sanchali Sanju Mataji, wow! Beena Sharma Mataji, you are going to do 25 rounds. Amazing, amazing. You know, har ek round ko complete karne mein, it takes like 8 to 9 minutes. 8 to 9 minutes. So are you ready to spend that much time? Sanchali Sanju Mataji, aapka kuch nahi dikh raha hai mujhe screen pe, lagta hai 16 rounds. Yeah, hari bol hari bol. Hum sab saath mein kare ya sab apne apne? Hum sab saath mein bhi kar sakte hain online if you allow. ओके सो थैंक यू पुष्पा माता जी. हाँ एक कोई मेरे से क्वेश्चन पूछ रहे थे ना ह्यूमन बीइंग्स वाला, कैन यू रिपीट दैट क्वेश्चन प्लीज? हु वाज आस्किंग? सॉरी इज समबडी रिपीटिंग द क्वेश्चन? That question was why we birth in this world. It was
Sorry, I think there is some disturbance. Can you repeat again? Hare Krishna. Mataji, the question was, why we get birth in this world? Asked by Durga Sharma Mataji. Hame janam kyun milta hai? Right? Yes. Okay, so hame janam isliye milta hai kyunki hamari desire hoti hai. Jab ek jo soul hoti hai, वो भगवान के पास होती है, भगवान के अबोध में होती है, भगवान के साथ रह रही होती है, तो एक सोल सोचती है यार भगवान के तो सभी बहुत पूजा करते हैं, बहुत सराहते हैं, उनकी आरती होती है, उनका सब पूरी सृष्टि वो चलाते हैं, क्रिएटर मेंटेनर डिस्ट्रॉयर पूरी पावर्स उनके पास है, सब कुछ वो कर रहे हैं। अरे काश मेरा भी एक अपना एक ऐसा घर हो जाए जैसे भगवान का है, काश मेरे पास भी ऐसा वाहन हो जाए जैसे भगवान का है, काश मैं भी ऐसे बढ़िया बढ़िया पकवान खाऊं जैसे भगवान खा रहे हैं। तो हमारे अंदर एक छोटा सा क्या आ जाता है, एक ईर्ष्या सी हो जाती है कि भगवान कर रहे हैं, भगवान की 16,108 गोपियां और मेरी एक भी नहीं, अरे एक बीवी तो कम से कम दे दो भगवान। तो क्या होता है, भगवान ना बहुत दयालु परम पिता हैं, इतने दयालु परम पिता हैं भगवान कि भगवान बोलते हैं कि अच्छा बेटा तू मेरी तरह जिंदगी जीना चाहता है, थोड़ा सा इंजॉय करना चाहता है, मेरी तरह तुझे भी सर्विसेज चाहिए, कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो भगवान अपनी शक्ति से, ठीक है, क्या बोलते हैं, ब्रह्मा जी को बोलते हैं कि ब्रह्मा जी जाओ सृष्टि उत्पन्न करो और उसमें क्या करो, डेमीगॉड्स आते हैं पहले, फिर मनुष्य आते हैं, फिर पशु पक्षी आते हैं, फिर छोटे छोटे रेप्टाइल्स आते हैं, ऐसी 84 लाख यूनिया 86 लाख स्पीशीज आ जाते हैं, उसमें से 4 लाख मनुष्य बनते हैं, 20 लाख रेप्टाइल्स बनते हैं, 10 लाख कीड़े मकोड़े होते हैं, 4 लाख वाटर के होते हैं, ऐसे करते करते होते हैं, मतलब 4 लाख तो मनुष्य होते हैं, करते करते ब्रह्मा जी ऐसे पूरी सृष्टि बना देते हैं। और फिर भगवान जो हमारी डिजायर्स होती हैं उसके हिसाब से हर किसी को एक मनुष्य एक शरीर मिल जाता है, जिसको बहुत नॉनवेज खाने की डिजायर होती है वो क्या बनता है अगले जन्म में, लायन बन जाता है, वल्चर बन जाता है, नॉन वेजिटेरियन ईटिंग एनिमल्स बन जाते हैं, जिसके डिजायर होती है बहुत सोने की, भगवान उसको पोलर बियर बना देते हैं, जिसकी डिजायर होती है बहुत खाने की, उसको उस हिसाब से शरीर मिल जाता है। तो 84 लाख योनियां कैसे बनती हैं, मोड ऑफ गुडनेस, मोड ऑफ पैशन और मोड ऑफ इग्नोरेंस, इन तीनों को हिसाब से हमारी जो सोल की जो हमारी अंदर की डिजायर होती है उस डिजायर के हिसाब से भगवान उसको शरीर दे देते हैं। और उसमें भी अगर जैसे एनिमल्स आते हैं फॉर एग्जांपल मोड ऑफ इग्नोरेंस में, पर उसमें भी तीन कैटेगरीज आ जाती है, पैशन, इग्नोरेंस एंड गुडनेस। जैसे काओ है वो मोड ऑफ गुडनेस की एनिमल है, और एनिमल मोड ऑफ इग्नोरेंस में भी होता है, जैसे लायन है, वल्चर है, मोड ऑफ पैशन में जैसे हॉर्स है। तो ऐसे करते करते इतने परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के साथ हमारी कॉन्शियसनेस बन जाती, मतलब होती है। तो भगवान ने ऐसी योनियां बना रखी हैं कि भाई जिसकी जो इच्छा है तो वो जन्म ले और वो पूरा कर। जैसे एक बच्चा है, बच्चा भगवान पापा को देखता, पापा गाड़ी चला रहे हैं, तो वो गाड़ी चलाना चाहता है बच्चा, तो वो क्या बोलते हैं उसके पापा को, बोलता है पापा मेरे को भी गाड़ी चाहिए, तो क्या पापा उसको असली की हीरो होंडा लाके देते हैं, होंडा सिटी नहीं लाके देते ना, उसको छोटी सी खिलौने सी खिलौना ला देते, ले बच्चा भी चला के खुश हो जाता है, अरे वाह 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 मुझे गाड़ी मिल गई, मुझे गाड़ी मिल गया। ठीक है, उसी तरीके से जो पूरे ब्रह्मांड में जितने भी यूनिवर्सेस हैं, अनलिमिटेड यूनिवर्सेस हैं, मिलियंस और मिलियंस ऑफ यूनिवर्सेस, और जो ये मटेरियल वर्ल्ड है,
मटेरियल वर्ल्ड जो है ना सिर्फ 1/4 पार्ट है और स्पिरिचुअल वर्ल्ड पूरा का पूरा 3/4 पार्ट है. इस 1/4 मटेरियल वर्ल्ड में इतने सारे प्लैनेट्स हैं और सॉरी यूनिवर्सेस हैं, उसमें से हम एक यूनिवर्स में हैं और एक यूनिवर्स में भी क्या है इतने सारे प्लैनेट्स हैं. उस प्लैनेट में भी एक प्लैनेट है अर्थ. उस प्लैनेट में भी क्या है कितने सारे कॉन्टिनेंट्स कंट्रीज हैं, उसमें से भी एक कंट्री है इंडिया. अब उसमें भी कितनी सारी सिटीज होंगी, उसमें से भी हम एक में रहते हैं दिल्ली एक, कोई सिक्किम एक, कोई कहीं कहीं कहीं. तो इतना बड़ा ब्रह्मांड है जिसकी जो डिजायर होती है भगवान उससे बोलते हैं तथास्तु तथास्तु तथास्तु. अच्छा बेटा तुझे भक्त बनना है तो कोई बात नहीं मैं तुझे भक्तों से मिला दूंगा. अच्छा बेटा तुझे टीचर बनना है कोई बात नहीं मैं तुझे टीचर बनवा दूंगा किसी ना किसी तरीके से. अच्छा बेटा तुझे नॉनवेज खाना है कोई बात नहीं तू ले ले पशु का जन्म और ले तू जी भर के नॉनवेज खा ले. तो जैसी हम डिजायर करते हैं वैसा हमें शरीर मिल जाता है, चाहे वो मनुष्य हो, चाहे वो पक्षी हो, चाहे वो पशु हो, चाहे वो कोई सा भी हो. तो हमारा जो जन्म होता है वो होता है हमारी डिजायर्स के अकॉर्डिंगली. तो इसीलिए हम ये चैंटिंग क्यों कर रहे हैं. अरे चैंटिंग का मेन पर्पस ही यही है माय फ्रेंड्स. द ओनली पर्पस ऑफ चैंटिंग इज सो दैट वी डिजायर द लॉर्ड. हम भगवान को ही चाहें. जब भगवान को ही चाहेंगे तो मिलेगा क्या, जो डिजायर है वही मिलेगी. भगवान ही हमारी अगर लाइफ एंड सोल है तो फिर नेक्स्ट बर्थ में कौन मिलेगा, चले जाएंगे हम और को भगवान के पास खिला लेंगे. तो वी हैव टू प्योरीफाई अवर डिजायर्स सो दैट नेक्स्ट बर्थ वी डोंट गेट ऑफ सम एनिमल और समथिंग लाइक दैट. किसी ने क्वेश्चन लिखा है, द क्वेश्चन वॉज वाई गॉड मेड ह्यूमंस. गॉड ब्रह्मा जी ने जब सृष्टि की रचना करी थी उन्होंने देवी देवताओं को, मनुष्य को, पशु पक्षी जानवर, उड़ने वाले, चढ़ने वाले, रेंगने वाले सबको बनाया था. और मनुष्य को इसलिए बनाया, मनुष्य की जो 4 लाख योनियां हैं उसमें ऐसा बताया जाता है कि जब कोई 84 स्पीशीज में से 80 लाख स्पीशीज को क्रॉस कर लेता है तो उसको ह्यूमन बर्थ मिलता है. दैट मीन्स हम अपने अपने पिछले जन्मों में ब्रह्मा जी रह चुके हैं, चीटी भी रह चुके हैं और मकोड़े भी रह चुके हैं, वाइल्ड एनिमल पेट एनिमल सब कुछ रह चुके हैं, चूहा बिल्ली छिपकली सब कुछ रह चुके हैं, औरत स्त्री बड़ा बुढ़ापा सब कुछ हम रह चुके हैं. सब सारी योनियां हमने पार कर ली हैं और जो अब हमको मिला है उन सबको क्रॉस करके क्या मिला है, ह्यूमन फॉर्म. दिस ह्यूमन फॉर्म ऑफ बॉडी इज मेड ओनली फॉर सेल्फ रियलाइजेशन. भगवान का आत्मा साक्षात्कार करने के लिए ही ये ह्यूमन फॉर्म मिला है. तो भगवान ने हमें ये फॉर्म दिया है ताकि हम उन्हें जाने और उनके पास वापस आ जाएं और उनकी सेवा में लग जाएं और हमेशा खुश रहें. फिर क्योंकि ये जो एज है कलयुगा का, जो हमारा जो ये कली चल रहा है वो हमें कभी भी खुश नहीं रहने देगा. जो हमें वो खुशी चाहिए वो वहीं जाके मिलेगी. इसलिए हम बहुत फॉर्चुनेट हैं बाय द वे. क्यों फॉर्चुनेट हैं, क्योंकि ह्यूमन फॉर्म ऑफ बॉडी कैन ओनली रियलाइज गॉड, एनिमल्स कांट. सो वी शुड थैंक कृष्णा एवरी डे. वी शुड थैंक कृष्णा दैट कृष्णा थैंक यू फॉर मेकिंग मी एट लीस्ट ह्यूमन एंड थैंक यू फॉर गिविंग मी एन एसोसिएशन जिसमें एटलीस्ट मुझे पता लग रहा है कि भाई ह्यूमन फॉर्म का एम क्या है. अदरवाइज वी विल जस्ट वेस्ट अवर लाइफ लाइक एनिमल्स, बिकॉज एनिमल्स भी वही करते हैं. बाकी आपको सेशंस में बता ही दिया होगा माता जी ने. एनी मोर क्वेश्चन प्लीज. ओके दुर्गा माता जी थैंक यू. प्लीज फिल द फॉर्म, वन डिवोटी इज रिक्वेस्टिंग अगेन एंड अगेन. Any more question or we can end the class here? If no more question, then we can end. Yeah, Hare Krishna everyone. As we have seen, we have shared a list of the form.
please do fill the form and mention that so that we can know and certificate. And please mention your name should be spelling correct, and your email address and your phone number should be correct. And please just fill this form and just you can just type in the chat box. Yeah, I have it. I have filled. Just request before leaving the session, please fill this form. And thank you, Mataji. Thank you so much for this session. And it was very, very nice. And it was our last session. So at last, we chant. And yeah, girls also committed to chant 60 rounds. Maximum of the girls committed 60 rounds. So very good to hear this. And yeah, we will just in future, if you are having some sessions, yeah, we will do have sessions. So we will let you know. We have your numbers. So just do a chant. If you want to do congregation chanting, this Mataji was suggesting, so you can do. We will just update this in our group, the Alchemist group. The timing, if this is planned, if you will chant together. We will just inform you in that group. And once again, thank you so much, Mataji. Thank you for bearing with me. Thank you for hearing me. Thank you for being such an intelligent audience to me. You all are very fortunate that you have got the association of ISKCON Gangtok group. The group which is organizing wonderful sessions for all of you. Questions or any guidance, we all are always there to help you out. Thank you, everybody. Hare Krishna. Thank you all the girls for attending today's session. I hope you got very happy and peaceful by chanting today with us. So if you want to continue, if you want to do this bhakti yoga and want to be just a follower of Srila Prabhupada, so please, we will just keep on updating on the Alchemist group about our previous session. You can message me personally. I think all of you have my number, my personal number. You have any question, any queries, you can message me or you can message the Matajis whose number you have. So Mahek Mataji. So please, if you have any question, any query about chanting, about the Bhakti Yoga, about this session, anything now or in future also, you can just communicate with us. Don't feel shy. We are always there for you. And thank you for just this being so passionate and listening to today's session. Thank you very much. If someone has to say something, you can say. So we'll end the session now. Hare Krishna, Mataji. Yeah, Hare Krishna. Well, Mataji, can I have Mahek Mataji's number? Yeah, sure, you can have. I will just share you her number. Okay, thank you, Mataji. Welcome.
And yeah, we have a little just announcement. We are having for Janmashtami some programs are there. So you can participate on it, on the program. And we'll send the materials in the group also, so you can participate in the program. Okay. So thank you so much.